रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सेहतयाब रखे, तबीयत ठीक रखें, आमीन। आज जो हम मेडिसिन डिस्कस करने जा रहे हैं, सिट्राजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड। ये एक एंटी हिस्टामिन टैबलेट है जो हेल्प करती है एलर्जी को दूर करने के लिए। और हम इसे इचिंग में यूज़ कर सकते हैं, रेड आइज़ में, कंजक्टिवाइटिस में, रनी नोज़ में, स्नीजिंग में, छींकें आती हैं जब, उस सूरत में। बहुत से लोगों को एलर्जी होती है, उस सूरत में यूज़ कर सकते हैं। कंजक्टिवाइटिस में बहुत यूज़फुल मेडिसन है। थैंक यू, जज़ाकल्लाह।